बहुत ज़्यादा। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। इस वीडियो में है आप सबकी फेवरेट और मेरी फेवरेट पाव भाजी। तो ये है बड़े बड़े पाव और ये भाजी, साथ में है ये मेरे पास ये नींबू। बटर मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी डाल रखा है, आप लोगों को दिख रहा होगा। तो ये अभी तो कह रहा है मैं इसको बिना ठंडी किए हुए ही खा लेते हैं, तभी तो इसका टेस्ट आएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये फर्स्ट बाइट आप लोगों के लिए। बहुत ज़्यादा टेस्टी है, एकदम मुंह में जाते ही घुल जा रही है। बहुत ज़्यादा टेस्टी है। ये घर में बनाई हुई है, बाहर से मंगाई हुई बिल्कुल भी नहीं है। और मेरा बिल्कुल भी एकदम से पूरा पेट भर चुका है। एक भी जगह नहीं, मैंने तो सोचा था पूरा कंप्लीट कर लूँगा, पर पता नहीं ऐसा क्यों। बहुत टेस्टी भी है। नेक्स्ट टाइम सोचूंगा कि कम लूँ तो ज़्यादा टेस्टी लगे।
यार बहुत ज़्यादा मज़ा आया मुझे ये खाने में, बहुत टेस्टी थी, बहुत ज़्यादा स्पाइसी भी, थोड़ी एवरेज कह सकते हैं, ज़्यादा तीखी नहीं थी, टेस्ट अच्छे आ रहे थे मुंह में, बहुत ही अच्छा लगा मुझे ये खा के। आपको बताइएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो में मैं क्या खाऊं, तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर ही लीजिए, ठीक है। तब तक के लिए